आज जब मैं सुबह उठा तो मेरा गला खराब हो चुका था। इस गले को सही करने के लिए मुझे गर्म पानी में नमक डालकर गरारे करने को कहा गया, लेकिन गैस कल रात को ही खत्म हो चुकी थी। इसलिए मैंने तार के बंडल में से थोड़ा सा तार काट लिया और इनके दोनों तरफ के मुंह को छिल लिया। फिर एक लकड़ी का टुकड़ा लिया और उसे ब्लेड से काट दिया। अब इस लकड़ी के टुकड़े पर लोहे की कीलों को एक एक करके ठोक देंगे और साथ ही इन पर तार भी लगा देंगे। एक कांच के बीकर में थोड़ा पानी लिया और हमारे इस जुगाड़ को इसके ऊपर लटका देंगे। इसे घर पे करने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें, ये काफी खतरनाक हो सकता है। फिर जैसे ही हमने दूसरी तरफ से बिजली की सप्लाई चालू की, पानी तुरंत ही गर्म होना शुरू हो गया।